आ भाई गोंगल भी लगे जे वेखो भाई आ वेखो भाई इत्थे भाई पालक लाई सी कोई वढ़ के ले गया। आ मूलियां भी लगियां ने भाई आ लसन भी बीजा जी असीं भाई वेख लो भाई भाई वेख लो विच सवाह सिट्टी जी ताकि लसन चंगा हो जाए। ऑर्गेनिक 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 ये मोटा ही नहीं होया यार। ये चेक करो भाई लसन चेक करो भाई हाँ धनिया भी लाया भाई धनिया ना देखो कुछ वा भाई धनिया भी तुम लसन भी इत्थे भाई पालक लाई सी कोई वढ़ के ले गया। आ मूलियां भी लगियां ने भाई आ मूलियां लगियां ने भाई घर दियां मूलियां भाई निक्की अजे ना बड्डी धनिया बहुत है देखो भाई इतों अगे पालक सारी वाम लै गई धनिया लै जाने आ पारा थोड़ा लसन चेक कर लो भाई लसन लसन अज तुहानू लसन ही दिखाना सारा वीडियो और कहने तरीके ना पूरा देखो भाई ਇਹਦੀ ਗੋਡੀ ਇੱਕ ਹੋ ਗਈ ਹੈ ਤੇ ਇੱਕ ਹੋਰ ਕਰਨੀ ਪੈਣਾ। ਗੋਡੀ ਆਵੇ ਕਰਤੀ है भाई वेख देखदे ने तुहानू गोडी करती है एक और करूंगे तो लसन हो जाएगा मोटा। आसे पासे कैमरा घुमा हरे हो रहे इधर देखो भाई ओह वाह हरा ही हरा खाइए ना कैसे को तो ये ना कुड़ी हो गया इधर किथा मारदा इन्हें गया आ भाई गोंगल भी लगे जे वेखो भाई गोंगल दिखा पट के यार आ लसन कैसा है आ लसन देखो भाई ला गोंगलो पहले वेखो अगे लगा ही आ वेखो भाई आ पट लिया बस गोंगलो शजलम जिन्हों कहते हैं आ लस वेख भाई वो वेखो गोंगलो लगे पे जे इस जगह ते गोंगलो बीजे आ लसन जे लसन बहुत अच्छा चंगा लसन होया यार। इधर आ गए भैया